मधुमक्खियां पराबैंगनी प्रकाश अल्ट्रावायलेट लाइट देख सकती हैं, जिससे उन्हें फूलों को पहचानने में मदद मिलती है। एक मधुमक्खी अपने पूरे जीवन में केवल 1/12 चम्मच शहद ही बना पाती है। मधुमक्खियां अपने छत्ते का तापमान लगभग 35 डिग्री सेल्सियस बनाए रखती हैं। मधुमक्खियों की 5 आँखें होती हैं, 2 संयुक्त कॉम्पाउंड और 3 साधारण आँखें। शहद की मधुमक्खी एक बार डंक मारने के बाद मर जाती है, क्योंकि उसका डंक शरीर से अलग हो जाता है।